हेबो भटली भांगी जीव की सुशांत गड़ इरासिस ना सुशांत मिश्र बीजेडी अभेद्य गड़ को किए करिबो भेद। राज्य में बीजेडी अनेक गड़ थिबा बेले सेथिरु गोटिए हेउछि बरगढ़ जिल्लार अन्यतम आसन भटली। राजनैतिक मानचित्र रे बीजेडी मोस्ट फोकस एरिया हेउछि भटली। प्रथमे कांग्रेस परे बीजेपी गड़ थिबा भटली एबे बीजेडी अख्तियार रे रहिछि। 2000 रु 2009 जाए एही आसन रे बीजेपी शासन चलीथिला हेले एहा परठारु एठारे बीजेडी विजय पताका उडुछि। बीजेडी नेता सुशांत सिंह एही आसन रे निजर आधिपत्य विस्तार करि आसुछंती। सेपटे द्वितीय स्थान रे थिबा बीजेपी मध्य 2024 रे भटली को कब्जा करबाकू नै मास्टर प्लान रेडी करूछि। हेले कांग्रेस एक प्रकार अणनिश्वासी होई पड़िथिबा चर्चा हेउछि। बीजेडी दुर्ग थिबा एही आसन रु तीन थर विधायक होइछंती सुशांत सिंह। जिला और राज्य रे टाणुआ संगठक हेबा सहित राजनीति रे बेस दबदबा रहिछि। गत निर्वाचन रे बीजेपी रो इरासिस आचार्य को धूली चटाई सुशांत विधानसभा आसीथिले आउ एथर मध्य से टिकेट पाई दाबीदार थिबा चर्चा हेउछि। तबे 2009 मसीहा रे बीजेपी आसन रे हारिथिबा सत किंतु 2019 रे इरासिस को लोकंकर बेस भल पाइबा मिलिथिला। 2014 निर्वाचन अपेक्षा तांको 2 गुणा अधिक भोट मिलिथिला। तेनु एथर मध्य से भटली आसन पाई प्रार्थी हेबे बोली आशा बांधी रखिछंती। सेपटे दलीय कार्यक्रम सह लोकंक पाखरे पहुंचुथिबा सुशांत मिश्र मध्य बीजेपी टिकेट पाई चाहि रहिछंती। एपटे किंतु बैकफुट रे थिबा कांग्रेस काहाकू टिकेट दबो एवं किए मैदान को ओह्लाइबो से सब को सस्पेंस रखिछि। तेबे देखा जाऊ भटली आसन रे किए विजयर बाना उड़ाउछि एवं किए निजर पुराना गड़ को फेरुछि। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव। LIT Luxury Institute of Technology. LIT provide a graduation course BCA, BSc Computer Science, BSc ITM and BSc Data Science in Odisha. Contact number 067425444690. LIT Luxury Institute of Technology.